नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप सबके अपने चैनल हाउ टू यूज़ मी। आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग की 7.5 केजी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस मशीन की जो वारंटी होती है वो 3 साल जमा 2 साल की होती है। यानी कि 3 साल आपकी मशीन में जो भी खराबी आएगी वो कंपनी ठीक करके देगी, और आने वाले अगले 2 साल कंपनी आपको स्पिन टब की और वॉश टब दोनों की मोटर की वारंटी देती है। अब बढ़ते हैं इस मशीन के बारे में आगे दोस्तों। जैसे ही आप इस मशीन को खोलते हैं तो जैसे ही आप देखेंगे, आप देख पा रहे हैं इसके अंदर एसेसरीज आपको मिलती है। ये जो है ये है वाटर आउटलेट पाइप। इसके अंदर आपको साथ के साथ एक क्लैंप मिलता है, और इसके साथ साथ ही आपको एक वाटर इनलेट पाइप मिलती है, जिसको आप वाटर इनलेट पॉट के अंदर लगाकर पानी इसके अंदर से भर सकते हैं। ये वाटर सिलेक्टर आपको मिलता है जो आपको बताएगा कि आपको वो वॉश टब के अंदर पानी लेना है या आपको स्पिन टब के अंदर पानी लेना है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों बटन्स के ऊपर। जो ये आपको पहला बटन यहाँ पर जो स्विंग बटन आपको दिया हुआ है, ये यहाँ पर टाइमर है। इससे आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपका जो टाइमर है वॉश टब का वो कितना आपको सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट दोस्तों, जो यहाँ पर आपको 4 मोड दिए हुए हैं वॉशिंग के लिए। डेलिकेट मोड जो आपको सॉफ्ट कपड़ों को धोना है, जेंटल जो आपका बिल्कुल जेंटल वॉश करेगा आसानी से, बिल्कुल प्यार से। नॉर्मल वॉश जो होता है इसको नॉर्मल पे रखिए दोस्तों। नॉर्मल में आप किसी भी प्रकार के आप इसके अंदर कपड़े धो सकते हैं। हैवी मोड जो होता है वो आपके ऊनी कपड़ों के लिए होता है दोस्तों। अब उसके बाद ये वाटर ड्रेनेज सिस्टम है। अगर आप इसको वॉश पे रखेंगे तो ये वॉश टब का पानी ड्रेन करेगा। वॉश के अंदर आप जब वॉश टब के अंदर पानी रखेंगे तो वो पानी इसके अंदर रुका रहेगा, फिलहाल वो पानी बाहर नहीं निकलेगा। जैसे ही आप ड्रेन पे इसको करेंगे तो जो आप वाटर आउटलेट पाइप जो आप लगाएंगे, इंस्टॉल करेंगे, उसके थ्रू सारा पानी बाहर निकल जाएगा दोस्तों। और ये जो है ये 5 मिनट का इसके अंदर आपको टाइमर मिलता है, जो कि स्पिन टब का टाइमर है। सबसे बड़ी बात ध्यान देने वाली ये है दोस्तों, हम लोग मैक्सिमम टाइम ये चीज़ भूल जाते हैं कि हम खोलकर ही स्पिन टब को चला देते हैं दोस्तों। इसके अंदर जैसे ही हम स्पिन टब के अंदर अपने कपड़े डाल देते हैं, उसके बाद इसको बंद करने के बाद स्पिन टाइमर को लगाने से पहले ज़रूरी ये है कि जो आपका ढक्कन है, जो आपका स्पिन टब का, ये बंद होना ज़रूरी है। अगर ये बंद नहीं होगा तो आपका ऑटोमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। मान लीजिए कि अगर हमने अभी टाइमर लगाया हुआ है और अगर हम इसको उठा देते हैं ढक्कन को, तो आपका जो स्पिन टब है वो घूमना बंद कर देगा। ये कोई माल फंक्शनिंग नहीं, ये एक फीचर दिया होता है। कंपनी का टोल फ्री नंबर आपको शॉपकीपर दे देगा, वरना मैं भी आपको डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर आपको दे दूंगा। टोल फ्री नंबर से आप कभी भी अपनी रजिस्टर करा सकते हैं कंप्लेंट। जो भी आपकी कमी आई है मशीन में वो आपको सर्विस सेंटर को बतानी होगी, और सर्विस सेंटर वाले आपके पास 24 से 48 घंटे के अंदर विजिट कर लेते हैं, जो कि एक जेन्युइन कंपनी का विजिटिंग टाइम होता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों मशीन के पीछे से। मशीन के अंदर आपको 520 वॉट की मोटर मिल जाती है, और साथ में ही आपको प्लग लगाने के लिए यहाँ पर मिल जाता है, और साथ के साथ वाटर आउटलेट जो मैंने आपको पाइप बताई थी वो आपको यहाँ यूज़ करनी है। तो दोस्तों, ये आप सबने सब सीख लिया है। इसके बाद आपको एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, जो इसके अंदर आपका फ़िल्टर दिया होता है वो फ़िल्टर रिमूव करना कैसे होता है। आप इस फ़िल्टर को जस्ट यहाँ से पकड़िए, यहाँ से पकड़ने के बाद आप इसको प्यार से दबाइए, जस्ट जेंटल प्रेस, और ये बाहर निकल आएगा। इसको आप साफ़ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप प्यार से यहाँ से पकड़ के खोल कर अपना सारा डस्ट निकाल सकते हैं। उसके बाद इसको बंद करके जहाँ पर ये है वहाँ पर लगा दीजिएगा। मैक्सिमम लोग इसको लगा नहीं पाते हैं और इसके अंदर ब्रेकेज के चांसेस हो जाते हैं। तो इसको दोस्तों बड़े ही ध्यान से हमें लगाना होता है, वरना इसके अंदर आपको टूटने का इशू हो सकता है। जब तक ये आवाज़ ना आए तब तक ये लगता नहीं। और अंदर से अगर हम देखें तो इसके अंदर आपको पल्सेटर दिए हुए हैं कंपनी ने, जो आपके एयर बबल्स बनाते हैं और आपकी सफाई अच्छी करते हैं कपड़ों की मशीन के द्वारा। यहाँ से वाटरफॉल सिस्टम सैमसंग की हर मशीन में आपको मिलेगा। जो पानी है वो नीचे से आएगा, नीचे से आने के बाद यहाँ से ऊपर फ्लो होता है पानी। और जो ये पल्सेटर हैं ये एयर बबल्स बनाते हैं, यानी कि बुलबुले बनाते हैं पानी के, जिनसे पानी जो आपके कपड़े आप डालेंगे वो डिटर्जेंट अच्छे से मिक्स होता है और हर रेशे को प्यार से धो पाता है। तो दोस्तों, होप कि आपको इस चीज़ के बारे में आपने को जो मैंने जानकारी दी वो सब आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक यू दोस्तों।